الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم میرے معزز مسلمان بزرگوں عزیز بھائیوں آج 22 جماعت الثانی اس امت کے امام خلیفہ اول صاحب غار جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ لو وزن ایمان و ابی بکر مع سائر امہ لرجح ایمان و ابی بکر کہ ایک طرف ساری امت کا ایمان ایک تول میں رکھ دیا جائے اور دوسرے تول میں اکیلے صدیق کا ایمان رکھ دیا جائے سب پہ بھاری ہو جائے آج ان کی یوم وفات ہے ساتھ ہی آج وطن عزیز میں کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کے لیے یہ دن بطور یکجہتی کے منایا جاتا ہے اور ان سے اظہار محبت اور اظہار یکجہتی کی جاتی ہے کشمیریوں کا غم ہو شام کے مسلمانوں کا غم ہو فلسطین کے مسلمانوں کا درد ہو برما کے مظلوم مسلمانوں کی داستانیں ہو عراق یمن کی بات ہو یہ امت میں یہ داستانیں اور غموں کے یہ سلسلے سچ یہی ہے کہ ان کا رواج پڑا ہی اس لیے ہے کہ یہ امت حضرت صدیق کی غیرت ایمانی سے محروم ہو گئی ہے یہ امت اس وقت ایک نازک حالت میں تھی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے کچھ قبائل مرتد ہو گئے کچھ نے زکات کا انکار کر دیا حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ کا لشکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی میں تیار تھا آپ دنیا سے تشریف لے گئے ادھر قبائل کے اندر ارتداد ہے ایک نازک ترین وقت اہل ایمان پر اہل اسلام پر اسلام پر یہ وقت آیا لیکن سبحان اللہ ایمان یقین طاقت اللہ کی ذات پہ بھروسہ یہ وہ چیز ہے جو حضرت صدیق اکبر کے زندگی میں اللہ کے نبی کے بعد سب سے زیادہ حصہ حضرت صدیق کو ملا اس لیے امت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اللہ کے نبی کے بعد دین اسلام کو تازگی پھر ملی ہے تو حضرت صدیق کی بدولت ملی
और आपका एक तारीखी जुमला है, आप फरमाया करते थे अयंकुसुद्दीन वाना हय, दीन मिटे और सिद्दीक जिंदा रहे, ऐसा नहीं हो सकता। सिद्दीक के जीते जी दीन का मिटना सिद्दीक से बर्दाश्त नहीं होगा, गवारा नहीं होगा। अयंकुसुद्दीन वाना हय, ये इस पूरी उम्मत की सबसे बड़ी शख्सियत है, सबसे बड़ी शख्सियत इस उम्मत की, इस उम्मत की हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनका ये जुमला है अयन कुसुद्दीन वाना हय, यही गैरत ईमानी थी और अल्लाह की जात पे भरोसा और एतमाद था कि दीन इस्लाम को एक नई जिंदगी मिल गई। कुफर में शिर्क में अल्लाह ने एक खासियत रखी है, जैसे जहर में एक खासियत है, तरियाक में एक खासियत है, नमक में एक खासियत है, पानी में एक खासियत है, अल्लाह ने अशिया में खासियत रखी है, अल्लाह ने शिर्क के अंदर एक खासियत रखी है और वो खासियत है ज़ोफ़ और कमजोरी की। سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما اشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا, فرمایا جہاں شرک ہوگا نا وہاں ان کے دلوں پہ ہیبت بیٹھ جائے گی۔ شرک کے ساتھ کمزوری ہے, شرک کے ساتھ ضعف ہے, شرک کے ساتھ مرعوبیت ہے, शिर्क के साथ बुजदिली है, शिर्क के साथ खौफ है, शिर्क के साथ कमजोरी है। सनुल्की फी कुलूबिल लदीना कफरु रौब, फरमाया ये मुशरिक हैं उनके दिलों पे हैबत बैठी हुई। जब सामने मुशरिक हो और इधर ईमान हो तो फिर बताइए कभी मुशरिक भी मुसलमानों पे खालिब आ सकता है? कभी मुशरिक भी मुसलमानों पे गालिब आ सकता है? लेकिन कमजोरी कहां आएगी? वहां शिर्क आया, यहां भी तो तौहीद खालिस न रही, यहां भी वहदानियत पे ईमान और यकीन न रहा, तभी तो हर तरफ दास्तानें गम की, दुख की, मजलूमियत की। लेकिन उसके असबाब क्या हैं? अगर उनके असबाब पे नजर ना हुई मेरे अजीजों, तो ये वक्ती यकजहती के इजहार भी एक वक्त आएगा, किस्सा पारीना बन जाएंगे, जैसे दीगर दुनिया में मजलूम मुसलमानों के साथ हो रहा। भूल गया ना फलस्तीन के मुसलमान। अगर ये महज मफादात के गर्ज से है, अगर इसके पेश नजर सिर्फ वक्ती मफादात हैं, तो इन चीजों को किस्सा पारीना बनने में देर नहीं लगती। एक वक्त आएगा जैसे दीगर दुनिया के मजलूम मुसलमान पढ़े, कोई आवाज उठाने वाला नहीं, इसलिए कि हुकूमतों का उज़्म से मफादात को बसता नहीं, बल्कि उनके हक में आवाज उठाएं तो मफादात पे जद पड़ती है। वो बेयारो मददगार पड़े हैं दुनिया में आज। असल असबाब क्या है? अगर वो असबाब मेरे माशरे में, मेरे मुल्क में, हमारी मुसलमान कौम में वो जिंदा ना होए, तो ये आवाजें आहिस्ता आहिस्ता दबने लग जाएंगी, वरना मुशरिक जिसके बारे में अल्लाह ये कह रहे हैं इन الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا, ये जो बिछड़े की इबादत कर रहे इनके लिए तो अल्लाह ने गजब तय कर रखा है, दुनिया में जिल्लत लिख दी है, इनके लिए गलबा
इनके लिए ताकत, इनकी कामयाबी, ये जो बिछड़े की इबादत कर रहे इन पर तो अल्लाह का गजब है, दुनिया में रुसवाई और जिल्लत है, लेकिन इसके बिलमुकाबिल खालिस ईमान चाहिए, इसके मुकाबिल खालिस ईमानी अखुवत और भाईचारा चाहिए। ईमान इस्लाम की बुनियाद पर बहामी इत्तेफाक की ताकत चाहिए। वाती अल्लाह वाती और रसूल वला तनाजाओ वतफशरु वतज़हब रीहकुम। जिस तरह शिर्क के अंदर अल्लाह ने ज़ौफ रखा है, कमजोरी रखी है, जहां तौहीद खालिस नहीं होगी, जहां अल्लाह की वहदानियत में सेहतमंद ईमान यकीन नहीं होगा, वहां बुजदिली आ जाएगी, वहां ज़ौफ आ जाएगा, वहां कमजोरी आ जाएगी। और दूसरी कमजोरी की वजह वाती अल्लाह वाती और रसूल वला तनाज़ु फतफशरु वतज़हब रीहकुम वस्बिरु। अगर तुम आपस में बहम दस्ते गरीबान हो गए, तुम्हारे अंदर इफ्तिराक और इंतिशार हो गया, फतज़हब रीहकुम तुम्हारी हवा निकल जाएगी, फतफशरु तुम बुजदिल हो जाओगे। हर गली में एक झंडा, हर घर पे एक नया झंडा, हर बोर्ड पे एक नया ग्रोह, एक नई जमात, नई अंजुमन, और फिर नफरतों की इंतहा पर, फिर नफरतों की इंतहा पर फतफशरु वतज़हब रीहकुम। अगर तुम यूं इफ्तिराक के इंतिशार के शिकार हो गए और तुम्हारी तौहीद खालिस में और अल्लाह की वहदानियत पे यकीन में कमजोरी आ गई, तो आज उसका मंजर दुनिया में नजर देखो, नजर उठा के देखो, किस तरीके से हर तरफ मजलूमियत की, जुल्म की, इंतहा की दास्तानें हैं, और उनके खातिर आवाज उठाना भी मुश्किल हो गया। आज दुनिया में मुसलमानों की मदद के लिए खड़ा होना सबसे बड़ा जुर्म बन गया। ये हालात इस उम्मत को क्यों देखने पड़ गए कि आज खुद तौहीद खालिस से महरूम हो रही है, ईमान और यकीन की दौलत से आरी होती चली जा रही है, ये बहम दस्ते गरीबान हो चली है, खुद इसके अंदर ज़ौफ आ गया। वल्लदीन कफरू बाज़ुहुम औलियाउ बाज़ इल्ला तफ़अलूहु तकुन फितनतुन फिल अर्ज़ व फसादुन कबीर। वल्लदीन कफरू बाज़ुहुम औलियाउ बाज़ इल्ला तफ़अलूहु तकुन फितनतुन फिल अर्ज़ व फसादुन कबीर। कुफर, हर एक काफिर दीन इस्लाम के लिए आपस में एक दूसरे के मददगार हैं। अल कुफ्रु मिल्लतुन वाहिदा, इस्लाम दुश्मनी में, ईमान दुश्मनी में सारा कुफर एक है। अल्लाह ने अहली ईमान से कहा इल्ला तफालू, अगर तुमने ईमान इस्लाम की बुनियाद पर एक इकाई कायम न की, इस बुनियाद पर आपस का इत्तेफाक और एक न हुए, तो फिर क्या होगा? वह फसाद कफीर, फिर दुनिया फसाद ज़दा हो जाएगी। ये उस वक्त कुरान की आयत उतरी जब मुसलमानों की तीसरी मर्दम शुमारी में तादाद सिर्फ 1500 थी। समाजी लिहाज से, इक्तिसादी लिहाज से उनका क्या वजन था? कोई वजन नहीं था। दुनिया की सुपर ताकतों के मुकाबले में उनकी हैसियत क्या थी? दुनिया के स्टेज पे उनका कितना वजन था? कोई वजन नहीं था। लेकिन कुरान उन्हें कह रहा है कि तुम अल्लाह के यहां तुमकी तुम्हारी कदर और कीमत इतनी है, अगर तुमने इस्लामी ईमानी अखुवत पे भाईचारा कायम कर लिया,
और इस बुनियाद पर एक इकाई बना ली और ईमान की बुनियाद पर तुम सारे इकट्ठे हो गए तो दुनिया से फसाद मिट जाएगा, दुनिया से जुल्म मिट जाएगा, दुनिया से नाइंसाफी खत्म हो जाएगी। इल्ला तफालू, लेकिन अगर तुमने ऐसा न किया सिर्फ दुनिया में फसाद नहीं आएगा, फसाद उन कबीर, बहुत बड़ा फसाद आएगा, बहुत बड़ा फसाद आएगा। तो शिर्क के अंदर कमजोरी है और आपस के झगड़ों में, आपस के इफ्तराक और इंतिशार में बुजदिली और कमजोरी है। जब कुफर ने देखा कि मुसलमानों के पास सबसे बड़ी ताकत उनका ईमान है, मुसलमानों के पास सबसे बड़ी ताकत उनका मजहब है, मुसलमानों के पास सबसे बड़ा हथियार उनका यकीन है अल्लाह की जात पे, और मुसलमानों के पास सबसे बड़ी ताकत उनका आपस का इत्तेफाक है, तो सच ये कह रहा हूं कि उन्होंने इन्हीं बुनियादों पर हमला किया है, इन्हीं बुनियादों पर हमला किया है। आज यूरोप में, अमेरिका में, बर्तानिया में वो अपने फौजियों में मजहबियत पैदा करने की कोशिश करते हैं, मजहब पे लाने की कोशिश करते हैं, उनके इदारे बनी हुई हैं। कभी सरहदों पे उनके फौजी आए तो पहले उनके पादरियों से होके जाते हैं, पहले उनकी मजहबी किताब के साए से उन्हें गुजारा जाता है। उन्हें पता है कि अगर मजहब ना आया तो इनकी सारी मादी वसायद सिफर है, वो खूब जानते हैं। लेकिन बदकिस्मती है कि मुसलमानों को इसका एहसास नहीं, और चोर और डाकू अगर इनसे कोई दौलत लेना चाहते हैं तो उनकी सबसे पहली तरजीह है कि इनसे इनका मजहब ले लो, इनसे इनका मजहब ले लो, इसलिए कि ये मुसलमानों की बहुत बड़ी ताकत है और दुनिया ने इस ताकत में अपना करिश्मा दिखाया। तादाद मुसलमानों की इब्तदाई 1500 थी और 1500 की ताकत ने दुनिया की तरफ जिधर कदम उठाए, सुभान अल्लाह, अमन और सलामती के झंडे लहरा दिए। और क्यों ना हो, अल्लाह कहता है इन अंसरकुम अल्लाह फला गालिब लकुम, जब तुम अपने अल्लाह के साथ हो जाओगे और अल्लाह की मदद और नुसरत तुम्हारे साथ हो जाएगी, फला गालिब लकुम, फिर तुम पे कौन गालिब आ सकता। तुमने वो असबाब इख्तियार कर लिए जिससे अल्लाह की मदद और नुसरत आती है, बहामी इत्तेफाक जिस बुनियाद पर अल्लाह की मदद नुसरत साथ होती है, तौहीद खालिस, अल्लाह की जात पे यकीन, ईमान, और उसकी मदद और नुसरत तुम्हारे साथ हो, फला गालिब लकुम। और अगली बात भी गलत फहमी को दूर करने के लिए कि वो हमारे साथ हो जाएगा तो कश्मीर मिल जाएगा, और वो दुनिया की ताकत हमारे साथ हो जाएगी तो कश्मीर मिल जाएगा, और यूं हमारे साथ हो जाएगा तो दुनिया के अंदर से मुसलमानों की मजलूमियत खत्म हो जाएगी। अल्लाह ने फरमाया वही यखदुलकुम फमन अल्लज़ी यनसुरुकुम मिन बादी, अरे अल्लाह की मदद और नुसरत तुम्हारे साथ ना हो तो फिर तुम्हारी कौन मदद कर सकता, फिर कौन कर सकता। लेकिन ये सबक तो मुसलमान भूलते चले गए, अल्लाह की मदद और नुसरत को साथ लेने की राहें तो मुसलमान भूलते चले गए। यंसुरकुमुल्लाह फला गालिब लकुम, अल्लाह की मदद और नुसरत तुम्हारे साथ हो, फला गालिब लकुम, कौन है तुम पे गालिब आने वाला। वही यखज़ुलकुम फमन अल्लज़ी यंसुरकुम मिन बादी, और अल्लाह की मदद और नुसरत से तुम अगर महरूम हो गए, तुमने अपने अल्लाह ही को अपने से नाराज कर लिया, फिर तुम्हारी कौन मदद कर सकता है। वअल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून, ईमान वाले तो अल्लाह पे भरोसा करते, ईमान वाले तो अल्लाह पे एतमाद करते हैं। और मुसलमानों की सबसे बड़ी तरजीह और कोशिश होती है कि अल्लाह की मदद और नुसरत को कैसे साथ लेना है,
وَعَلَى فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, جب خالص ایمان ہوگا, خالص توحید ہوگی اور مسلمانوں کا آپس کا اتفاق ہوگا. تو میرے عزیزو, یہ جو ہم ظلم کی داستانیں ہر آئے دن سن رہے ہیں, ان سے نجات کا راستہ صرف یہی ہے, ان سے نجات کا راستہ صرف یہی ہے. ورنہ جو آج ہلکی پھلکی مظلوم مسلمانوں کے لیے جو آواز کہیں سے آ بھی رہی ہے, یہ بھی آہستہ آہستہ دنیا پرستی کے اندر جا کر دبتی چلی جائے گی, یہ بھی آہستہ آہستہ خاموشی ہوتی چلی جائے گی. اسلامی ایمانی اخوت کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے, اور ان بنیادوں کو تر تازہ کرنے کی ضرورت ہے کہ دنیا کے کسی خطے میں مظلوم مسلمان, اسے امید ہو کہ دنیا کا میرا بھائی زندہ موجود ہے, میرے پشت پہ کھڑا ہے, میرے ساتھ کھڑا ہے, اس کی مدد اور نصرت میرے ساتھ ہے. یہ تبھی ہوگا جب ایمان اور یقین کی زندگی, اسے بہار ملے گی, اسے تازگی ملے گی. اللہ رب العزت یقین اور ایمان والی زندگی ہم سبھی کو نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.